भाई अगर तुम कॉमेडी वीडियो बनाते हो हर बार साउंड इफेक्ट के लिए अलग अलग सर्च करते हो तो आज की ये वीडियो तुम्हारे 50% टाइम को बचाएगी। तो बने रहिए इन तक। एक ही जगह पर हजारों साउंड इफेक्ट फ्री में मतलब मिलेगा। देखो भाई, जब हम कॉमेडी वीडियो बनाते हैं तो साउंड इफेक्ट ही हमारे वीडियो को वायरल कराता है। कोई हंसी वाला साउंड अलग जगह से सर्च करना पड़ता है, तो थप्पड़ वाला अलग जगह, ड्रीम रोल वाला अलग जगह, और कई बार तो कॉपीराइट भी आ जाता है इस साउंड पे। तो मैं भी पहले यही गलती करता था, लेकिन अब मुझे एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल चुका है जहां पर एक ही जगह पर सब साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। बस सर्च करो और डाउनलोड करो। तो वो सब जानने के लिए मैं अब अपने स्क्रीन पर ले चलता हूँ। तो देखो भाई, अपने मोबाइल के किसी भी क्रोम ब्राउज़र या गूगल को ओपन करना और यहाँ पे सर्च करना MYIN। MYIN। अरे ये हिंदी हो गया, सॉरी है। MYINSTANTS। अब फर्स्ट वेबसाइट जो दिख रहा है इस पर क्लिक करना और देखो यहाँ पे कितना मज़ेदार मज़ेदार साउंड आ जाएगा। सुन सकते हो आप। जो भी चाहिए शेयर वाली इसी पर क्लिक करना है और इसको डाउनलोड कर लेना है। देखो, डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, तुम सेव कर सकते हो। हर किस्म का यहाँ पर हजारों साउंड है, जो भी चाहिए कोई भी। इस साइड का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चाहोगे तो वहां से भी डायरेक्ट आ सकते हो। देख सकते हो आप, हजारों तरीका का कितना साउंड इफेक्ट भरे पड़े हैं। अगर ऐसी ही यूट्यूब ट्रिक्स वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल यूट्यूब ट्रिक्स बाय रामू को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में लिखिए साउंड किंग, ताकि मुझे भी पता चले किस किस ने वीडियो को एंड तक देखा है। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।